ये एक्सीलेटर थी। और दो। फाइनली अभी ये सीट खोल दी है इसकी। आगे वाला जो यहाँ लगा रहता है कवर, ये वाला कवर खोल दिया है। और उसके बगल में जो एक कवर यहाँ लगा रहता है, ये रखा है यहाँ पे, ये वाला। और ये पीछे की बेडिंग, साइलेंसर और सीट, इतने आइटम खुल गए हैं। और बाकी यहाँ पे अभी ये कवर, एक ये इसका पंखा और मैग्नेट का, और ये मैग्नेट का बोल्ट भी खुल गया है। इसको खोल लेते हैं अब, इसको भी खोल लेते हैं। उसके बाद इसका मैग्नेट निकालेंगे। और ये 17 नंबर का नट होता है, अंदर मैग्नेट निकाल के 24 नंबर का एक नट रहता है, तो उसको चेक करेंगे ढीला है टाइट है। तो इसको निकाल लेते हैं फटाफट, फिर दिखाते हैं आपको। वीडियो में आएंगे। तो गाइस फाइनली अब खोलेंगे इसके ये 8 नंबर के बोल्ट कॉइल के, मैग्नेट कॉइल के। इसको फटाफट खोल लेते हैं। उसके बाद फिर इसका अंदर 24 नंबर का जो बोल्ट रहता है उसको टाइट करेंगे। तो इसको निकाल लेते हैं। यहाँ दिखा दो एक बार पास ला के ना थोड़ा, ये रहे, एक यहाँ था एक यहाँ, यहाँ पूरे राउंड में है ये। तो 8 नंबर के बोल्ट खोल लेते हैं। उसके बाद इसका ये प्लेट बाहर निकाल लेते हैं, फिर दिखाएंगे आपको। तो ये कुछ 8 नंबर के, इसमें 10 बोल्ट रहते हैं पूरे राउंड में, यहाँ जो लगे रहते हैं। और इसमें जो प्रॉब्लम थी वो भी मैं बता देता हूँ क्या प्रॉब्लम थी। ये देखो, यहाँ देखो आप एक बार, ये नट देखो, ये नट बिल्कुल ढीला है। तो ये नट सारे इंटोर का यही ढीला होता है, तभी मैग्नेट साइड से आवाज़ आती है। तो इसको लोग हटाएंगे और अच्छे से टाइट करेंगे और फिर लोग करेंगे इसको बढ़िया से। तो इसी की वजह से आवाज़ आ रही थी इसमें। तो इसको टाइट करते हैं, फिर लास्ट में मिलते हैं आपसे। फाइनली अभी ये नट टाइट कर दिया, इसको लॉक करना है। और ये नट जो रहता है 27 नंबर का, और ये ऐसे टाइट होता नहीं है। अगर आपको अच्छे से टाइट करना है तो ये क्लच, इसका क्लच कवर खोल लो यहाँ से, ये वाला क्लच कवर खोल के, और ये वेरिएटर के नट से घुमा के आप टाइट कर सकते हैं। और अगर आप सोचो उस साइड से टाइट होगा तो बहुत परेशानी होगी आपको। तो बढ़िया यही है, 8 नंबर के इसके क्लच कवर के बोल्ट खोल के इसको बाहर निकाल लो क्लच कवर को, और यहाँ से उसको टाइट कर लो। तो अभी नट तो फाइनली टाइट हो गया है। अब इसको लॉक करना बाकी रह गया, इसको लॉक करते हैं। अब लास्ट में ही मिलेंगे आपसे, साउंड सुनाएंगे, फिर बताना आप फर्क आया नहीं आया गाड़ी में। तो इसको कर लेते हैं फिट, फिर दिखाते हैं। तो गाइस फाइनली आपने देखा, अभी मैंने इसकी सारी फिटिंग कर दी है। और अब इसको एक बार गाड़ी को कर लेते हैं स्टार्ट, एक बार स्टार्ट कर लेता हूँ। तो ये स्टार्ट हो गई है। और अब इसकी साउंड सुनो, जो पहले स्टार्टिंग में साउंड आ रही थी इसमें, वो साउंड बंद हो गई है इसमें। तो अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम आती है इंजन के राइट साइड से कोई भी नॉइस आती है, तो आप इसका मैग्नेट का बोल्ट पहले एक बार चेक करा लें। तो क्योंकि मैग्नेट का बोल्ट इंटोर का बहुत ज़्यादा लूज़ होता है, ये देख सकते हैं आप इंटोर के मेरे पास TVS की, तो इसका बोल्ट लूज़ होता है। तो इसको टाइट करा लें और उसके बाद आपकी आवाज़ ठीक हो जाएगी। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।